कि दोस्तों अब तक तो आप काफ़ी फेमिलियर हैं। अगर आप मेरा चैनल देखते हैं तो आपको पता है कि ये दोनों क्या कर रहे हैं। ये दोनों कॉर्मोरेंट्स हैं, इंडियन कॉर्मोरेंट्स, और ये पंख फैला के अपने पंख सुखा रहे हैं। उसका कारण ये है कि इनके पास उतने ऑयल ग्लैंड्स नहीं होते हैं जितने कि बतख के पास होते हैं, तो इसलिए ये इनको जल काक भी कहा जाता है, मतलब पानी में रहने वाला कौवा, ठीक है, पन कौवा भी कहते हैं। तो कॉर्मोरेंट्स को अपने पंख बीच बीच में सुखाने की ज़रूरत पड़ती है पानी से बाहर आकर, वरना उनको पैरासाइट्स के इन्फेक्शन हो जाएंगे। तो इसलिए ये इस तरह से पंख फैला के सुखाते हैं।